एबीपी साझा देख रहे दर्शकों का स्वागत है। मैं चरणजीत कौर। पंजाब दे विच सरकारी बसां दा चक्का रहा जाम ते लोग होए परेशान। पनबस ते पीआरटीसी दे कच्चे मुलाजमान की मांग है कि उन्होंने पक्की नौकरी दिती जाए, इसे लिए उन्होंने चक्का जाम किया सी। बुधवार को मुख्यमंत्री की रिहायश का घिराओ करन दा भी ऐलान है। तो दस दें कि इन्हां दीआं मंगां की ने ते आखिर वार वार इन्हां नूं सड़कां ते क्यों आना पै रहा है। सरकार खिलाफ नारेबाजी ते सड़कां ते खज्जल खुआर हो रहे लोग। पनबस अते पीआरटीसी दे कच्चे मुलाजमान ने मंगलवार नूं बसां दा चक्का जाम रखिया। बुधवार नूं मुख्यमंत्री दी रिहायश किरण दा ऐलान किया गया है। ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਸਾਡੇ ਮਸਲਿਆਂ ਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢ ਦੇਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਰਹਿਤ ਘਰਾਓ ਤੇ ਜਾਂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰਹਿਤ ਘਰਾਓ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਜੋ ਕਿ 7000 ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਇਸ ਟਾਈਮ ਸਾਡਾ ਪੀਆਰਟੀ ਦੇ ਪਣਬਾਸ ਦਾ ਹੜਤਾਲ ਤੇ ਨੇ ਤੇ ਬੱਸਾਂ ਦਾ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ 1.5 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਜਥੇਬੰਦੀ ਵੱਲੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਤੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੀ ਰਹੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਅਦਾਰੇ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਪਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਜਿਹੜੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ, ਤਗੜੇ ਤਗੜੇ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਪੀਆਰਟੀਸੀ ਨਾਲ ਖੁਦ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਮੈਨੇਜਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਅਹੁਦੇਦਾਰ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਅਫਸਰ ਇਸਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਇਸ 'ਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਫਾਇਦਾ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਦੱਸੇ ਨੇ, 6 ਸਾਲ ਗੱਡੀ ਚਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਪਨਬੱਸ ਅਤੇ ਪੀਆਰਟੀਸੀ ਦੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਨੇ ਕਿ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਪੱਕਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਰਿਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬਹਾਲ ਹੋਏ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਤਨਖਾਹ 'ਚ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, 5% ਹਰ ਸਾਲ ਤਨਖਾਹ 'ਚ ਵਾਧਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਸਕੀਮ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਟੈਂਡਰ ਰੱਦ ਕਰਨਾ, ਨਾਜਾਇਜ਼ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਲਗਾ ਕੱਢੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਮੰਗ ਵੀ ਰੱਖੀ ਗਈ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਭਰ 'ਚ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਮੰਗਾਂ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਚੱਕਾ ਜਾਮ ਰੱਖਿਆ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਹੜਤਾਲ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਕਤਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਮੰਗਾਂ ਲਾਗੂ ਕਰਵਾਏ ਬਿਨਾਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੀ ਆ ਠੇਕੇਦਾਰੀ ਜਾਂ ਆਊਟਸੋਰਸ 'ਤੇ ਭਰਤੀ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਅਤੇ ਧੜਾ ਧੜ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਟੈਂਡਰ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਜੋਂ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਮੁੱਚੇ ਡਿਪੂ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬੰਦ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ। ਪਨਬੱਸ ਅਤੇ ਪੀਆਰਟੀਸੀ ਦੇ ਕੱਚੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਈ ਵਾਰ ਹੜਤਾਲ 'ਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਸਮੇਂ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਈ ਬੈਠਕਾਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਾਏ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਮੰਗਾਂ ਮੰਨ ਕੇ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਇਸੇ ਕਾਰਨ ਧਰਨੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਨਾ ਸਿਰਫ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਬਲਕਿ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਨੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ, ਸਰਕਾਰ ਖਿਲਾਫ਼ ਕੀਤਾ ਇੱਕ ਐਲਾਨ। ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਦਿਸ ਬਾਰ। ਮੂੰਗੀ, ਮੱਕੀ, ਬਾਸਮਤੀ ਅਤੇ ਸੂਰਜਮੁਖੀ 'ਤੇ MSP ਦੀ ਦਰਕਾਰ ਅਤੇ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਛੇਤੀ ਕੱਢੇ ਸਰਕਾਰ, ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨ। ਇਸੇ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ, ਭਰੋਸਾ ਦਵਾਇਆ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਬੈਠਕ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇਕਰ ਜਲਦ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਣੇ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦਾ ਘਿਰਾਓ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਪਰ ਕਹਿਣੀ ਅਤੇ ਕਥਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਨਾ ਰੋਲੋ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਧਰਨੇ ਲਾਈਏ, ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਘੇਰਾਂਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੱਕੀ, ਮੂੰਗੀ, ਸੂਰਜਮੁਖੀ ਅਤੇ ਬਾਸਮਤੀ ਇਹਨਾਂ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ MSP 'ਤੇ ਖਰੀਦ, ਇਸੇ ਲਈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀਆਂ 32 ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਰਿਹਾਇਸ਼ ਦੇ ਘਿਰਾਓ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਲਈ ਕੂਚ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ 'ਚ ਰੋਕ ਲਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਖੁੱਡੀਆਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਵਾਈ ਗਈ। ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ CM ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਦਵਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੀ ਅਗਲੀ ਕਾਲ ਕੁਝ ਦੇਰ ਦੇ ਲਈ ਟਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਧੜਾ ਧੜ ਮੰਡੀਆਂ 'ਚ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਜੇ ਲੇਟ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਤੀ ਫਿਰ ਕੀ ਫਾਇਦਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਫਾਈਨਲੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਉੱਠੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਡਰਾਇਰ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਫੜਾਂ ਦੇ ਮਸਲੇ, ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੀ ਮਨੋਪਲੀ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ,
इनू देखेंगे मान नाल गल करके साड़ी मीटिंग फिक्स कराउणगे। एक मसला सी साडा हाड़ी दीआं फसलां जिहड़ियां बर्बाद होईआं ने उहदे मुआवजे दा, उन्होंने कहा कि दुबारा उत्थे भेज के अपनी जिहड़ी टीम है वह जिथे भी वध नुकसान होया उहदे मुआवजे दा कंपनसेशन मुआवजे दा उह सानू उन्होंने वादा कीता, विश्वास दवाया। किसानों का इल्जाम है कि फसली विभिन्नता हुलारा देने दे नाम से मक्की मूंगी सूरजमुखी वर्गिया फसलों की बिजाई दल्ला सरकार करती है, पर खरीद के वेले सरकार दाव्या खरी नहीं उतरती। हूँ भी इल्जाम है कि फसल मंडिया च रुल रही है। जिम्मे मक्की का सरकारी रेट तो लाने पर सरकारी रेट से खरीदी नहीं जा रही। रेट हैगा 2090 रुपये, खरीदी जा रही है 1200 से 1000 रुपये। मूंगी का रेट हैगा 8500 रुपये, खरीदी जा रही है 5500 नूं। ते इवें जोकर साडा सूरजमुखी है उहदा भी घट रेट से खरीदया जा रहा है ना। यह मंगा सिरे चढ़िया आने वाले दिन च संयुक्त किसान मोर्चा मीटिंग सदूगा, क्यों हजे 60% मूंगी खरीदने वाली रही है, 60% मक्क खरीदने वाला रहा है, इवें 60% ही जो आप कह दी सूरजमुखी रहा है। आने वाले दिन छेती मीटिंग सद के फिर असं कोई बड़ा हमला मारांगे जे ना सरकार लई ध्याई। मुख्यमंत्री नाल मीटिंग दा भरोसा दे फिलहाल किसानां नूं प्रदर्शन तो रोकिया गया है, पर किसानां ने मंगा ना मन्ने जाण दी सूरत च मंत्रियों दे घरां दे घेराओ वर्गे सख्त प्रदर्शन दा संकेत दे दित्ता है। असीं औखे आ, साडा हल कर दिओ। सो मंग पत्र भी दित्ता खेतीबाड़ी मंत्री साहब नूं कि मंत्री साहब मुख्यमंत्री साहब नूं पढ़वा दिओ, उहनूं पहुंचा दिओ। हुण उह ते किन्नी कु गौर करदे, जे ना गौर करूगे ते फिर वड्डे गिणती दे विच लोक फिर आके फिर इत्थे डेरे ला लैणगे, मुख्यमंत्री दी रहायश मोहरे डेरे ला लैणगे। इह कह दिंदे आ पर कहणी ते कथनी दे विच इहनां दे फर्क आ। सो असीं इहनां नूं इह कहिंदे आ कि किसानां नूं सड़कां ते ना रोलो। असीं नहीं चाहुंदे कि असीं सड़कां ते बहि के धरने लाईए, आम लोकां नूं परेशान करिए, उहदे नाल लोकां नूं दिक्कत आउंदी आ। सो असीं तां हुण इह मन बणाया कि मंत्रियां दीआं कोठियां घेरांगे, मुख्यमंत्री दी रहायश घेरांगे, लोकां नूं तंग नहीं करांगे। ना सिर्फ पंजाब बल्कि गुआंढी सूबे हरियाणा की भी यही स्थिति है। झोने ते कणक के अलावा होर फसलों का ढुकवा मुल ना मिलन करके किसान परेशान ने, इसलिए वार वार सड़कां ते नित्तरदे ने। पंजाब दीआं जेलां भी ते आम लोकां दी सुरक्षा ते भी इह सवाल, आखिर हुण किहड़ियां होईआं ने नवीआं वारदातां, दसदे आं ब्रेक दे उस पार। सिस्टम दी विगड़ी है टोन, जेलां चों मिल रहे ने मोबाइल फोन। हुण केंद्रीय जेल गोइंदवाल दे विचों 17 मोबाइल मिले ने, जिस तों बाद एक बार मुड़ तों सवाल उठे ने कि आखिर किहो जे इंतजाम ने कि जेलां दे विच मोबाइल जाण तों रुके नहीं रहे। केंद्रीय जेल गोइंदवाल साहिब एक बार मुड़ तों सवालां दे घेरे च। तलाशी दौरान जेल प्रशासन दे वल्लों जेल अंदरों 17 मोबाइल फोन, चार्जर, 3 डाटा केबल, 11 सिम कार्ड, 6 ईयरफोन बरामद किए गए ने। 4 कैदियों को 5 मोबाइल फोन बरामद हुए ने, 12 मोबाइल लावारिस मिले ने। दरअसल ये फोन एक माँ वालों जेल च बंद पुत नूं पहुँचाए गए सी। गोइंदवाल साहब की पुलिस ने माँ खिलाफ मामला दर्ज करते हुए जांच शुरू कर दी है। कैदियों की पछाण पट्टी शहर के गुरजंट सिंह, निशान सिंह ते राजा ते तरन तारण जिले के भिक्कीवंड सब डिवीजन के पिंड बलेहड़ के रणजीत सिंह वजों हुई है। गुरजंट, निशान ते राजा विरुद्ध NDPS एक्ट तहत मामला चल रहा है, जिस कारण वह जेल च बंद ने। इस तरह रणजीत सिंह खिलाफ थाना भिक्कीवंड विखे 2019 तो जबर जनाह का केस चल रहा है। गुरजंट ते रणजीत की तलाशी दौरान एक स्मार्टफोन, 2 कीपैड फोन ते 1 सिम कार्ड बरामद होया। सोमवार को भी फिरोजपुर की केंद्रीय जेल च बंद हवालातियों वालों जश्न मनाउण दी वीडियो सामने आई सी। हवालाती सोशल मीडिया से अपने किसी दोस्त के नाल जेल चो ही इंटरनेट जरिए गलबात कर रहे सी। जेल च मोबाइल इंटरनेट वीडियो कॉल जरिए ही बाहर बैठे अपने साथियों के संपर्क च ये हवालाती ने। जेल दियां बैरकां चो आउंदी उच्ची आवाज़ उदों तां जेल प्रशासन के कन्नां तक नहीं पहुंची, पर जदों वीडियो बाहर आई तां फिर हरकत चाहे जेल प्रशासन ने बैरकां की तलाशी ली, जिस तों बाद 2 टच स्क्रीन मोबाइल फोन बरामद किए गए ते 23 ग्राम नशीला पदार्थ भी बरामद किया गया सी। ये कोई पहली बार नहीं है, इस तो पहला भी लगातार जेल चो मोबाइल मिलने दी घटनावां सामने आउंदी रहीं ने। उच्च सुरक्षा वाली जेल च मोबाइल फोन, सिगरेट, तंबाकू की बरामदगी होना आम गल हो गई है। फरवरी च सिद्धू मूसेवाला के कतल केस च गिरफ्तार किए गए 2 गैंगस्टरां नूं गैंगवार के चलदिया जेल च ही लोहे दीआं पट्टियां की वरतों करके मार मुकाया सी। जेलों के सुरक्षा प्रबंधों से तो सवाल उठ ही रहे हैं, पर आम लोगों की सुरक्षा का की? हुण ताज़ा वारदात अमृतसर के मेहता चौक से पेट्रोल पंप की है, जिथे करिंदे तो 25,000 रुपए लुटे गए ने, गोली भी चलाई है मुलजमान ने। बाइक से सवार होकर आए ये नकाबपोश लुटेरे पिस्तौल की नोक से पेट्रोल पंप के करिंदे के कोलों 25,000 रुपए लुट के फरार हो गए ने।
तस्वीरां अमृतसर दे मेहता चौक ते स्थित पेट्रोल पंप दीआं ने। वीडियो च साफ दिखाई दे रहा है कि किवें लुटेरियां ने बंदूक दी नोक ते पेट्रोल पंप ते लुट दी वारदात नूं अंजाम दिता है। लुटेरियां ने जांदे समय सेल्समैन दी लत्त च गोली भी मार दिती। ये घटना सोमवार देर शाम मेहता चौंक स्थित पिंड उस्मा दी है। इकबाल फिलिंग स्टेशन ते सारे कर्मचारी रोजाना दी तरह अपने काम च रुझे हुए सी। इस दौरान मोटरसाइकिल ते तीन नौजवान आए, तिन्हां दे मूंह ढके हुए सी। एक लुटेरा बाइक ते रिहा जदकि दो लुटेरिया ने बाइक तो उतरदे ही पिस्तौल कढ ली। जदों सीसीटीवी कैमरे की जांच की गई तां पता लग्या कि जिस स्पलेंडर मोटरसाइकिल ते लुटेरे आए सी उसका नंबर नहीं सी। पुलिस ने लुटेरियां दे टिकाने ते गतिविधियां बारे जानकारी हासिल करन दे लई इलाके च लगे सीसीटीवी कैमरे की स्कैनिंग शुरू कर दी है। उत्थे ही दूजे पासे दिल्ली दे प्रगति मैदान सुरंग च 24 जून की सवेर नूं बाइक सवार चार बदमाशां ने एक डिलीवरी एजेंट तो बंदूक की नोक ते 2 लाख रुपए लुटे सी। इस मामले च दिल्ली पुलिस ने 5 शक्कियां नूं गिरफ्तार कर लिया। प्रगति मैदान सुरंग दे अंदर बंदूक दी नोक ते करीब 2 लाख रुपए दी होई लुट दी वारदात ने दिल्ली सने पंजाब दी सियासत च भूचाल लिया के रख दिता है। दिल्ली दे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल LG तो अस्तीफे दी मांग कर रहे ने, तां उधर विरोधी केजरीवाल नूं अस्तीफा देण दे लई कह रहे ने। बीजेपी लीडर मनजिंदर सिंह सिरसा ने दलील दिती है कि जेकर लॉ एंड ऑर्डर ही पैमाना है तां पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान नूं भी अस्तीफा दे देना चाहीदा। केजरीवाल जी दिल्ली दे अंदर प्रगति मैदान च हुई डकैती नूं लैके दिल्ली दे लेफ्टिनेंट गवर्नर दा अस्तीफा मंग रहे ने। अगर यही पैमाना है ते अरविंद केजरीवाल जी, मैं तुहानूं याद करवाना चाहुंदा, तुसीं कहिंदे सी जदों दिल्ली दे अंदर शीला दीक्षित जी दे वेले कोई क्राइम हुंदा सी कि शीला दीक्षित नूं मुख्यमंत्री तों रिजाइन दे देना चाहीदा, क्योंकि मुख्यमंत्री दा बड़ा वड्डा रोल हुंदा, फिर तुसीं अज रिजाइन क्यों नहीं दिंदे? और अगर लॉ एंड ऑर्डर ही पैमाना है ते फिर पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान रिजाइन क्यों नहीं दिंदे? उत्थे ते एक एक दिन च 8-8 करोड़ रुपए की डकैती हो रही है। लोगों के हथ वढ़ दिते जाते हैं पैसे पिछे, चूड़ियां लाने पिछे, कंध वढ़ दिते जाते हैं कांटे लाने पिछे, जेलों के अंदर भी लोग सुरक्षित नहीं, उस भी मार दिता जाता है, फरौतियां मंगिया जा रही ने। वे वे कलाकार सिद्धू मूसे वाले वर्गे वे वे कबड्डी के प्लेयर मारे गए, जिहड़े बचे ने वह बेचारे सुरक्षा लेके घूमते पे ने, पेट्रोल पंप लुटे जा रहे हैं। महतपुर च कल किस तरीके का कांड होया और अज ही पेट्रोल पंप लुटिया गया है। क्या पंजाब के अंदर फरौतियां मंगिया जा रही ने? तो क्या भगवंत मान जी रिजाइन नहीं करना चाहिए? होर ते होर खुद आम आदमी पार्टी लोग मनते पे ने कि पंजाब तो बाहर दे लोग जिवें कि हरियाणा और यूपी दे गैंगस्टर पंजाब च ऑपरेट करते पे ने। लॉ एंड ऑर्डर दे मसले ते मान सरकार दे दावे बेशक कई ने कि हालात काबू हेठ ने, पर जिस तरह आए दिन सरेआम सरेरा लुटको हो रही है उस नाल लोकां च डर दा माहौल जरूर पैदा हुंदा है। क्रिकेट विश्व कप दे लई भारत है तैयार, पर इस लिस्ट दे विचों पंजाब नूं रख्या गया है बाहर। पूरी खबर ब्रेक दे उस पार। मौसम पल पल बदल रहा है मिजाज, इसे लई वरतने होंगे एहतियात, क्योंकि पंजाब च अगले 4 दिन ते हिमाचल दे विच अगले 6 दिन भारी मीह की पेशिनगोई है। खास करके हिमाचल दे विच तां सैलानियां नूं यात्रा ना करन की सलाह दित्ती गई है। कुदरत है कहरवान, इसे लई रहो सावधान। उत्तर तो दक्षिण, पूर्व तो पश्चिम, पहाड़ा तो मैदाना तक मौसम दे बिगड़दे मिजाज दा असर है। 25 सूबियां च 2 दिनां लई आफत दा अलर्ट है। हिमाचल च मौसम विभाग ने 6 दिन भारी बारिश दा अलर्ट जारी कीता है। चंबा, किन्नौर अते लाहौल स्पीति नूं छड्ड के बाकी सारे जिलियां दे विच ओरेंज अलर्ट है, जदों कि 28 जून तो अगले 72 घंटियां दे लई येलो अलर्ट जारी कीता गया है। नाल ही पहाड़ां च हुंदी तबाही नूं देखदे हुए ट्रैफिक, टूरिस्ट अते रेलवे पुलिस ने सैलानियां अते स्थानक लोकां नूं गैर जरूरी यात्रा टालन दी एडवाइजरी जारी कीती है, क्योंकि सड़कां अते हाईवेज प्रभावित हो रहे ने। 28 घंटे बाद चंडीगढ़ मनाली हाईवे खुलिया, 3 दिनों च 100 करोड़ रुपए तो वध दे नुकसान का अनुमान लाया गया है। हिमाचल के नाल पंजाब च भी मानसून का खूब असर नजर आ रहा है। इस बार 4 दिन पहला ही मानसून ने दस्तक दी है ते पंजाब च काफ़ी मीह पिया है। जून के महीने च अमृतसर च सब तो वध मीह पिया है। इस महीने 42% बारिश सरप्लस हो चुकी है। 27 तो 30 जून तक भारी बारिश का अलर्ट है। मीह करके वध तो वध पारा 33 डिग्री रिकॉर्ड होया है। मीह करके फसलों ते सब्जियां दे रेटां दे विच भी काफ़ी उछाल नज़र आ रहा है। खास करके मौसम दे मिजाज नाल टमाटर दा रंग होर भी लाल हो गया है। टमाटर दे रेटां च अगले 1 महीने तक कमी ना आउण दा अनुमान लाया जा रहा है। देश दे ज़्यादातर बाज़ारां च टमाटर दी कीमत 100 रुपए प्रति किलो तो पार हो गई है। डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स दे मुताबिक केरला दे विच सब तो वध महंगा टमाटर विक रहा है। इत्थे रेट 113 रुपए प्रति किलो पहुँच चुके है।
वधे हुए रेटां करके खपत भी घट हो गई है। लिहाजा टमाटर दे थोक व्यापारियों दे मुताबिक अगले एक महीने तक टमाटर दे रेट वधे ही रहेंगे। नवी फसल दे मार्केट चौन तो बाद ही रेट कटेंगे। ते फिलहाल हकीकत यह है कि टमाटर दे रेट वधन दे नाल दुकानदार भी परेशान ने ते गाहक भी। इसे नाल मैनू दिओ इजाजत। प्रदेश दुनिया ते पंजाब दी हर वड्डी खबर देखण दे लई देखदे रहो एबीपी सांझा।